जब छोटी थी तो माँ झिड़कती, कहती चुप रहो, बच्चे ज़्यादा नहीं बोलते। थोड़ी बड़ी हुई तो बाप ने डांटा, चुप रहो, तुम अब बड़ी हो रही हो। थोड़ी जवान हुई तो भाइयों ने टोका, चुप रहो, तुम्हें दूसरों के घर जाना है। शादी हुई, ससुराल में कुछ कहने लगी तो सास ने कहा, चुप रहो, ये तुम्हारा मायका नहीं। घर गृहस्थी संभाली, किसी बात पर बोलने लगी तो शौहर गुर्राया, चुप रहो, औरत होकर जुबान चलाती हो। नौकरी पर गई, किसी बात पर बॉस ने कहा, चुप रहो, तुम्हें यहाँ काम करना है। थोड़ी उम्र ढली तो बच्चों ने कहा, चुप रहो, तुम्हें इन बातों से क्या लेना देना। जब थोड़ी बूढ़ी हुई, कुछ बोलने लगी तो सब ने कहा, चुप रहो, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। इस चुप के पीछे बहुत कुछ दबा रह गया। उसे खोलना चाहती थी, कुछ बोलना चाहती थी, तो सामने मौत खड़ी थी। मौत ने भी कह दिया, चुप रहो, तुम्हारा वक्त आ गया है। और वो चुपचाप खड़ी की खड़ी रह गई।